शुरू कर सकें। जी गाइज, इफ यू कैन हेयर मी देन प्लीज लेट मी नो इफ यू कैन हेयर मी। सो आई डोंट वॉन्ट टू, यू नो, मैं अपनी बात आगे चलाना नहीं चाह रहा अनटिल एंड अनलेस आई गेट इंफॉर्मेशन फ्रॉम यू दैट यू कैन हेयर मी। Okay, so I have received information that audio is sorted, so let's get started. So, आज का जो टॉपिक है उसके अंदर हम बात करेंगे सिम्टम्स की, और सिम्टम्स बहुत पावरफुल होते हैं किसी भी डिजीज को डायग्नोज करने के लिए। जब डॉक्टर आपसे पूछता है, यू नो, ही आस्क्स यू अ सेट ऑफ क्वेश्चंस, ये है ये नहीं है, ऐसे फील होता है ऐसे नहीं होता, वी आर ट्राइंग टू गेट टू सिम्टम्स, फिर वो सिम्टम्स को उस डिजीज के साथ मैच किया जाता है। सो दैट्स एग्जैक्टली व्हाट आई एम गोइंग टू डू विद यू, एंड देयर इज अ लिस्ट दैट आई वांट टू रन थ्रू विद यू। बट बिफोर आई डू दैट, मे आई हम्बली रिक्वेस्ट के दिस टॉपिक इज नॉट अबाउट गेटिंग रेडी फॉर द वेडिंग सीजन, दिस इज नॉट अबाउट एनीथिंग सुपरफिशियल, वी आर टॉकिंग प्योर हेल्थ, वी आर टॉकिंग अबाउट breast cancer, we're talking cancer, so this is no joke. I want all seriousness and I would really really appreciate ki ye information aap aage bhi pass on kare, because it is much needed. And why it is much needed, maine jaise hi main is topic ke upar taiyari kar raha tha, to I wanted to get some information about what is happening in our country in terms of breast cancer. To मुझे एक बड़ा छोटा सा एक रेफरेंस मिला है, और ये रेफरेंस बड़ी ऑथेंटिक वेबसाइट से मिला है। इट इज़ कॉल्ड द जर्नल ऑफ पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन, जर्नल ऑफ पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन, और ये आप रेफरेंस सुन के शायद आपको थोड़ा सा रियलाइजेशन हो कि इस टॉपिक की ग्रेविटी, इसकी सीरियसनेस कितनी ज़्यादा है। सो प्लीज़ मे आई रिक्वेस्ट यू to, if this is not relevant to you, then at least share it with those who may need it, but I'm sure everybody does. So here's the reference. Quote, Pakistan alone has the highest rate of breast cancer than any other Asian country, approximating 90,000 cases diagnosed each year, out of which 40,000 die. According to research conducted, approximately one out of every nine women are likely to suffer from this disease at any point in their lives, and about 77% of invasive breast cancer occurred in women above 50 years. But if diagnosed early, the survival rates approach 90%. So, Nazreen, aapko ye reference se idea ho chuka hoga. One out of nine will get breast cancer. These rates are staggering. I don't know how much you understand about numbers, lekin 90,000 cases saal mein detect hote hain, jisme se unfortunately 40,000 die, which means approximately 40% ke kareeb jo iska rate hai, which is really high. So that's the reality check. Call it maybe depressive reality check. But the good news is that when abhi tak jo cancer ki awareness, breast cancer ki awareness ke upar ye kaha jata hai ki ji aapke genetics mein hai aur mammogram karana hai aur breast ki check karwana hai, that all is still there. But I think zyada uplifting information pata kya hai, the new research that is coming out, that and they're saying all, yes, genetics do play a role, but epigenetics play an even more important role. And what is epigenetics? It is lifestyle choices. The lifestyle that you and I lead, the food choices, the lack of exercise or the active lifestyle, the stress management, the handling of your daily routine, you know, all of these things. Isko lifestyle kaha jata hai. So 90% is lifestyle factors, which they call epigenetics, and 10% is genetics. So if I say it in simple words, all they are trying to say is, agar aapka lifestyle acha ho, healthy ho, consistent ho, to agar aapke genetics mein breast cancer genes mein hai,
तो चांसेस उसके अकर होने के बहुत कम हो जाएंगे. नाउ दैट इज गुड न्यूज, दैट इज अपलिफ्टिंग, दैट इज एम्पावरिंग. बिकॉज जब इंसान लाइफस्टाइल की बात करता है तो हम मॉडिफाइबल फैक्टर्स की बात करते हैं. इसी हमारी प्रैक्टिस में दो तरह की बातें होती हैं. एक नॉन मॉडिफाइबल फैक्टर्स होते हैं, थिंग्स लाइक एथनिसिटी, थिंग्स लाइक एज, यू नो वी कैन डू एनीथिंग अबाउट इट. बट देन देर आर मॉडिफाइबल फैक्टर्स जिनको हम चेंज कर सकते हैं. व्हाट वी ईट, हाउ वी ईट, हाउ मच वी स्लीप, हाउ डू वी स्मोक, सो ऑन एंड सो फोर्थ. तो जो चीज़ें हमारे कंट्रोल में हैं, लकीली थैंक्स टू साइंस, उसके उसके चांसेस ज्यादा हैं. और जो नॉन मॉडिफाइबल हैं, वो अगर जेनेटिक्स में है भी, तो उनको हम काफी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं, इस डिजीज की आउटकम को कंट्रोल कर सकते हैं अगर हम अपने लाइफस्टाइल को चेंज करें. सो आई एम होपिंग कि इस वक्त आपने पेपर और पेंसिल पकड़ लिया है, बिकॉज आई एम गोइंग टू से आउट दीज सिम्टम्स एंड आई वॉन्ट यू टू राइट वन एट एवरी सिम्टम दैट रेजोनेट्स विद यू. ये 25 सिम्टम्स हैं, और 25 सिम्टम्स किसके हैं? ब्रेस्ट कैंसर के, जिसका लिंक है एस्ट्रोजन डोमिनेंस से. यानी कि जो आप पिंक रिबन देखते हैं या जो फोन के ऊपर आप सुन रहे हैं ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस, तो एक बात नोट कर लें जो कि जो इन सारी चीजों को सारी बातों की एक बात है, एंड दैट इज एस्ट्रोजन बीइंग द फीमेल हार्मोन. और जब ये एस्ट्रोजन बढ़ना शुरू हो जाता है बॉडी के अंदर फॉर मल्टीपल रीजंस, The end result is and the most serious outcome is breast cancer. और मैंने बहुत सारा एस्ट्रोजन डोमिनेंस के ऊपर बात की है, मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर मैंने बात की है, और आप लोगों से डायरेक्टली अपने पेशेंट से भी बात करता रहा हूँ मैं. एस्ट्रोजन डोमिनेंस बिकम्स द मेन रीजन फॉर इन्फ्लेमेशन, फॉर एंडोमीट्रियोसिस, फॉर फाइब्रॉयड्स एंड फॉर ब्रेस्ट कैंसर. एंड मोर इंटरेस्टिंगली एस्ट्रोजन डोमिनेंस इज ऑल्सो लिंक्ड विद पियर शेप बॉडी. यानी कि अगर आपके हिप्स और थाइज और बेली एग्जेजरेटेड है अपर बॉडी के बनिस्पत, तो देन देर आर चांसेस ऑफ एस्ट्रोजन डोमिनेंस. सो आवर गोल इन आर फाइट टूवर्ड्स ब्रेस्ट कैंसर इज टू रिड्यूस एस्ट्रोजन डोमिनेंस. ठीक है जी, डज दैट मेक सेंस? चले, सो आई होप यू हैव योर पेपर एंड पेंसिल रेडी एंड स्टार्ट राइटिंग थिंग्स डाउन. सिम्टम मैं सिम्टम बोलता जाऊंगा, अगर अगर उस अगर आप वो सिम्टम आपसे मैच कर रहा है तो वहां पे आप टिक लगा लें या वन लगा लें और एंड में उनको काउंट कर लीजिएगा. ओके, नंबर वन, पीएमएस एंड और डिप्रेशन, प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, पीएमएस एंड स्लैश और डिप्रेशन. यानी कि दोनों भी चीजें हो सकती हैं और दोनों में से एक भी चीज हो सकती है. नंबर टू, हैवी ब्लीडिंग और पोस्ट मेनोपॉजल ब्लीडिंग. नंबर थ्री, वेरिकोज वेन्स. नंबर फोर, सेल्यूलाइट. नंबर फाइव, हैवी पीरियड्स. नंबर सिक्स, ब्रेस्ट सिस्ट और ओवेरियन फाइब्रॉइड्स. नंबर सेवन, इरिटेबिलिटी, मूड स्विंग्स और एंग्जाइटी. नंबर एट, हेडेक्स और मीग्रेन्स, स्पेशली बिफोर योर साइकिल. नंबर नाइन, फैट अराउंड योर हिप्स. नंबर टेन, यू हैव बिन यूजिंग बर्थ कंट्रोल पिल्स. नंबर 11, थायराइड नोड्यूल्स. नंबर 12, हिस्ट्री ऑफ थायराइड कैंसर. नंबर 13, हिस्ट्री ऑफ लंग कैंसर. नंबर 14, हिस्ट्री ऑफ ब्रेस्ट कैंसर. नंबर 15, ब्लोटिंग, पफिनेस और वाटर रिटेंशन. नंबर 16, लंपी और फाइब्रोसिस्टिक ब्रेस्ट्स. नंबर 17, एंडोमेट्रियोसिस और पेनफुल पीरियड्स. नंबर 18, फाइब्रॉइड्स. 19, गॉल ब्लैडर प्रॉब्लम्स और इफ यू हैव हैड योर गॉल ब्लैडर रिमूव्ड, दोनों इसके अंदर आ जाते हैं. नंबर 20, ब्राउन फेशियल डिस्कलरेशन. ये जो चेहरे के ऊपर डिसकलरेशन हो जाती है उसकी बात हो रही है. 21, इंसोम्निया विच इज स्लीप डेप्रिवेशन और लैक ऑफ स्लीप. 22, इनफर्टिलिटी. 23, मिसकैरेजेस. 24, मिड साइकिल स्पॉटिंग एंड लास्ट, हॉट फ्लैशेस. आपके पास लिस्ट आ गई और आपने, आई एम श्योर कि आपने लिख लिया होगा कि कितने आपके सिम्टम्स आ रहे हैं. ठीक है, सो नाउ दैट यू हैव दीज सिम्टम्स,
और यू एटलीस्ट यू हैव द रियलाइजेशन कि इसमें से कुछ सिम्टम्स आपके अंदर हैं. सो वट इज द एक्शन प्लान? सो इफ यू स्टिक अराउंड विद मी टिल द एंड, आई एम गोइंग टू गिव यू 7 पॉइंट्स फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ फंक्शनल मेडिसिन कि आप इस इन इन एस्ट्रोजन डोमिनेंस को नेचुरली कैसे क्योर कर सकते हो. सो सो देयर वी गो. यू हैव द सिम्टम्स, यू नो दैट इफ दीज सिम्टम्स आर प्रेजेंट. आई डोंट नो कि आपके कितने सिम्टम्स हैं, यू कैन लेट मी नो इन द कॉमेंट्स इज वेल कि आपके कितने सिम्टम्स आ रहे हैं. अनफॉर्चुनेटली वेन वी डील विद आर पेशेंट्स, इसमें से बहुत सारे जो है हमें टिक्स मिलते हैं, बहुत सारे हमें येसेस मिलते हैं, विच क्लियरली टेल्स अस दैट यू आर अ कैंडिडेट फॉर एस्ट्रोजन डोमिनेंस. और पाकिस्तान के स्टैट्स तो मेरे पास इस वक्त अवेलेबल नहीं है एस्ट्रोजन डोमिनेंस से रिलेटेड, बट इन द यूनाइटेड स्टेट्स अमरीका में ये कहा जा रहा है कि मोर देन 50% वेमेन अबव द एज ऑफ 30 हैव एस्ट्रोजन डोमिनेंस. यानी कि इतना तेजी से ये फैल रहा है और इसके क्या क्या रूट कॉजेज हैं, ये कहाँ से आ रहा है, दैट इज बियॉन्ड द स्कोप ऑफ आर डिस्कशन बिकॉज बात लंबी हो जाएगी. आई वॉन्ट टू फोकस मोर ऑन द सोल्यूशन रादर देन द कॉजेज. ठीक है जी. सो आई एम गोइंग टू गिव यू 7 solutions दैट आर गोइंग टू हेल्प नेचुरली लोअर योर बैड estrogens, एस्ट्रोजन डोमिनेंस को कम करेंगे. तो जब एस्ट्रोजन डोमिनेंस कम होएगी, इन्फ्लेमेशन कम होएगी, ब्रेस्ट कैंसर के जो जो प्रोबेबिलिटी है वो नीचे होएगी और इन बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन कम होएगी और ये जो सिम्टम्स 25 symptoms आपको बताए गए हैं इनके अंदर भी आपको इम्प्रूवमेंट एक्सपीरियंस होनी शुरू हो जाएगी. एंड दिस फॉर अस इज अ कॉमन प्रैक्टिस, वी गेट टू सी इट ऑल द टाइम. ओके, सो लेट्स नाउ टॉक अबाउट द सोल्यूशन. व्हाट आर द सोल्यूशंस हियर? ओके, नंबर वन, know your symptoms and start taking small steps. Know your symptoms. हमने पहला स्टेप ऑलरेडी हमने इकट्ठे मिलकर कर लिया कि आपको स्टेप्स पता होने चाहिए, आपको सिम्टम्स पता होने चाहिए. ये 25 symptoms हैं. अगर आपको दोबारा चाहिए होंगे तो देन यू कैन गेट इन टच विद मी लेटर ऑन एंड वी कैन हैव अ डिस्कशन इन डिटेल. बट वंस यू आर माइंडफुल दैट दीज सिम्टम्स आर प्रेजेंट इन योर बॉडी, the second step is to the next step is to stop thinking and start doing. And you know, I say this, although this may seem very commonsensical ki acha cheez problem pata lagi to uska kya karna chahiye wo aap bata de, lekin mostly log iske upar kuch nahi karte. Sunte hain yahan se, sunte hain yahan se, nikal dete hain, ha presentation achhi thi, bada maza aaya baat sunne ka, aur dhyan kahin aur lag jata hai. Please, this is not about flaunting your weight at a wedding. This is not about impressing others. This is not about that stuff. We are, jisna maine baat shuru karte hue kahi hai, this is about your health, or this is about the health of your loved ones. If you don't want to do it for yourself, do it for your loved ones. So taking small steps, is word ko main underline karunga, small steps. Wo ye ki hum ek jazbati qaum hai aur hame sara hal abhi chahiye, ke 11 mahine hum kya karte rahe hain उसका हमें कुछ नहीं पता, लेकिन आज हमें रियलाइजेशन आई है तो आज के आज ही सब कुछ ठीक हो जाना चाहिए. और कल पता नहीं हम वो कंटिन्यू करें या ना करें, लेकिन आज हमें सब रिजल्ट मिल जाना चाहिए. दैट्स नॉट हाउ यू अप्रोच लाइफ, दैट्स नॉट हाउ यू अप्रोच योर हेल्थ, दैट्स नॉट यू हाउ यू अप्रोच एनीथिंग इन लाइफ. जज्बाती फैसला नहीं है, यू टेक स्मॉल स्टेप्स. और उसका तरीकेकार, उसकी साइकोलॉजी क्या है कि जब आप कोई नई चीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी लाइफस्टाइल को बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं, तो यू नीड टू वर्क विद पेशेंस, यू नीड टू वर्क विद परसिवियरेंस. कि आपने एक नेचुरल कोर्स अडॉप्ट किया है, आप कोई उसके लिए दवाई नहीं खा रहे, तो आपको अपनी सेहत को और अपने आप को थोड़ा सा टाइम देना चाहिए. स्टार्ट मेकिंग चेंजेस वन स्टेप एट अ टाइम. अब जिस तरह मैं लिस्ट आपके साथ बात करूंगा, तो आप ये सारे चेंजेस एब्रप्टली और इमीडिएटली अप्लाई करने की कोशिश करोगे तो आप फेल होगे. व्हाट यू नीड टू डू इज इंप्लीमेंट ईच वन ऑफ दीज स्टेप्स वन स्टेप एट अ टाइम. पहले एक स्टेप को आदत बनाया, उसके अंदर थोड़ा सा ब्रीदर लिया, फिर आगे चले, फिर अगले स्टेप को. सो यू गेट माई पॉइंट? सो दैट्स हाउ यू डू इट. प्रॉब्लम ये है कि
कि जब हम बहुत सारी चीज़ें इकट्ठी करते हैं ना, तो उसमें हम ओवरवेलम भी हो जाते हैं, कंफ्यूज भी होते हैं, हमारी एक्सपेक्टेशन इतनी ऊपर चली जाती है बिकॉज वी गिव टू मच ऑफ एनर्जी टू समथिंग, एंड व्हेन वी गिव टू मच ऑफ एनर्जी टू समथिंग हमारी नेचुरली एक्सपेक्टेशन बढ़ जाती है. बट अपने आप से, अपनी सेहत से ये एक्सपेक्ट करना कि जी मुझे कुछ नहीं होगा बिकॉज मैंने अदनान की कई भी सारी चीज़ों को आज इंप्लीमेंट कर लिया है, तो यू आर फूलिंग योर सेल्फ. ओके, सो प्लीज़, दैट्स वाई आई पुट दिस एज नंबर वन, के पहले माइंडसेट आता है, पहले आप जिंदगी में चीज़ों को अप्रोच करने का सोचते हो, फिर आप उसको प्रॉपरली अप्रोच करते हो. सो दैट इज स्टेप नंबर वन. स्टेप नंबर टू इज फास्टिंग शुगर. चेक योर फास्टिंग शुगर. हॉर्मोन इम्बैलेंस इज अ ह्यूज कॉज ऑफ एस्ट्रोजन डोमिनेंस, एंड एस्ट्रोजन डोमिनेंस इज अ ह्यूज कॉज ऑफ ब्रेस्ट कैंसर. यू नो दिस लिंक नाउ. सो जब आपकी शुगर बढ़ी हुई होती है, तो दैट इज अ क्लियर साइन दैट योर बॉडी इज अंडर इन्फ्लेमेशन. इट इज अ क्लियर साइन दैट योर इंसुलिन इज ऑल्सो एलिवेटेड, क्योंकि शुगर बढ़ती है तो मोस्ट केसेस के अंदर इंसुलिन भी एलिवेट होती है, और इंसुलिन इज एन इन्फ्लेमेटरी हॉर्मोन, कि जब ये ओवर होता है बॉडी के अंदर और इंसुलिन रेजिस्टेंस के मामला सामने आते हैं या प्री डायबिटीज के मामला सामने आते हैं, तो इन्फ्लेमेशन का सिलसिला देखा गया है. और साइंस हमें क्लियरली ये बताती है कि जिन केसेस के अंदर इंसुलिन शुगर बढ़ी हुई है तो इंसुलिन बढ़ी हुई है, इंसुलिन बढ़ी हुई है तो एस्ट्रोजन भी बढ़ी हुई है. सो चेक योर फास्टिंग शुगर. और यहाँ पे मैं एक पॉइंट आपको बताता चलूँ, वो ये इंटरेस्टिंगली कि जब आप अपनी फास्टिंग शुगर करवाएंगे, 12 से 14 घंटे की फास्टिंग करवाएंगे, एंड इफ़ योर फास्टिंग शुगर is above 90 or is at 90 or above, then you are in a insulin resistance zone. यानी कि conventional medicine या allopathic approach ये कहती है कि 99 या 100 तक cut off point है, you don't have to worry about diabetes. Functional medicine disagrees. We say that 90 is your cut off point, और 90 पे आपकी body insulin resistant हो रही है, which means कि your body is not being able to process insulin, जिसकी वजह से वो blood के अंदर free flow कर रही है, जिसकी वजह से inflammation होएगी और जिसकी वजह से estrogen के problems भी आएंगे. So when you check your fasting sugar, there are ways in which you can reduce your insulin and blood sugar, और उसके अंदर one of the ways in which you can do so is by learning to recover from your daily routine, because हम लोगों की जिस तरह की stressful routine है उसमें recovery, जिसके ऊपर मैं आगे बात करने जाऊँगा, but know this कि आपने अगर sugar को control करना है ना, तो उसके अंदर दो तीन चीज़ें आती हैं, कि एक तो mainly आपके dietary changes आते हैं, कि जिसके अंदर आप carbohydrates को ख़त्म नहीं करते, उनको manage करते हैं, because for a lot of diets out there these days, they are busy demonizing carbohydrates. Carbohydrates are not bad. इसकी टाइमिंग, उसकी क्वांटिटी, उसकी क्वालिटी, दीज थिंग्स मैटर. बट ऑब्वियसली अगर मैं इसके ऊपर बात करना शुरू करूंगा तो मैं किसी और डायरेक्शन में चला जाऊंगा, एंड आई डोंट वांट टू लूज द फोकस. सो चेक योर फास्टिंग शुगर एंड टेक स्टेप्स टू रिड्यूस इट. एंड वन ऑफ द बेसिक स्टेप्स इज मेक श्योर यू स्लीप प्रॉपरली, गेट मिनिमम 7 hours ऑफ स्लीप. नंबर टू, गेट लाइट एक्टिविटी, फिजिकल एक्टिविटी. जिम येस और नो, अगर कर रहे हैं तो दैट्स ग्रेट, और अगर नहीं कर रहे तो आपको नेसेसरली जिम जाने की जरूरत नहीं है. यू कैन डू अ लेजर वॉक, यू कैन गो आउटडोर्स, विच आई विल टॉक अबाउट लेटर ऑन. और जहां तक फास्टिंग शुगर की बात आती है और डाइट की बात आती है, तो आपकी डाइट के अंदर मैंने पिछले अपने जो लाइव सेशन किया था उसके अंदर मैंने बात की थी कि प्रोटीन्स, फैट्स, फाइबर एंड कार्बोहाइड्रेट्स, ये चार मैक्रोन्यूट्रिएंट्स हैं, ये चारों के चारों आपकी डाइट में होने चाहिए. किसी को आपने इलिमिनेट नहीं करना, बिकॉज जब आप इलिमिनेट करते हैं तो दैट क्रिएट्स इम्बैलेंस. वी डोंट वांट दैट. ओके, मूविंग फॉरवर्ड. नंबर थ्री, ईट वेजीज एंड अ स्मॉल पोर्शन ऑफ सीजनल फ्रूट्स. ईट योर वेजिटेबल्स एंड अ स्मॉल पोर्शन ऑफ सीजनल फ्रूट्स. अब इसके अंदर तीन बातें आ रही हैं. एक तो वेजिटेबल्स, और वेजिटेबल्स भी आप नोट करें तो दो किस्म की हैं. एक वो हैं कि जो स्टार्ची वेजिटेबल्स हैं, जिनको खाने से आपका इंसुलिन और शुगर बढ़ता है, विच इज़ नेसेसरली नॉट अ बैड थिंग. जस्ट नो दैट देर आर वेजिटेबल्स दैट आर स्टार्च, जिनकी क्वांटिटीज आपको लिमिट करनी पड़ती हैं, एंड देन देर आर वेजिटेबल्स जिनकी क्वांटिटी से फ़र्क नहीं पड़ता. सो फॉर एग्जाम्पल, सलाद पत्ता है, सेलरी है, ब्रोकली है, खीरा है, गाजर है. अब ये वो चीज़ें हैं कि जो
non-starchy vegetables hain. So you can have a, you know, a big bowl of these and they will not impact your blood sugar. They'll just add a lot of fiber. So this is the number one kind of fiber that you need. ठीक है. और कितनी इसकी क्वांटिटी होती है, ये छोटा बोल है ना, ये दो से तीन छोटे बोल आप पूरे दिन में कंज्यूम कर लें तो दैट विल टेक केयर ऑफ योर फाइबर नीड्स. उसके बाद नंबर टू स्टार्ची वेजिटेबल्स, ये भिंडी, ये तोरी, ये आप कह लें कि बाकी जो सब्जियां हैं जो हम पका के खाते हैं, तो इन ये और ये हमारे स्टेपल डाइट का हिस्सा है, तो इसको भी हमने एलिमिनेट नहीं करना, इसको भी लेके चलना है, लेकिन इसको हम क्वांटिटी इसकी थोड़ी सी कम रखते हैं. क्योंकि जब हम चावल भी ले रहे हैं या उसके साथ चावलों की जगह अगर हम अब चपाती ले रहे हैं और दूसरी तरफ ये स्टार्ची वेजिटेबल्स हैं, तो हमें बहुत ज़्यादा शुगर बॉम्ब नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स ओवरलोड नहीं चाहिए. तो जब एक चीज़ होएगी तो दूसरी चीज़ को कम कर लेना है. फॉर एग्जाम्पल आपने सब्जी थोड़ी सी डाली है तो आप चपाती का साइज़ छोटा कर लें, यू नो दीज काइंड ऑफ थिंग्स. और तीसरी चीज़ जो इस पॉइंट के अंदर रिलेटेड है, स्मॉल पोर्शन ऑफ सीजनल फ्रूट्स. ठीक है, अंडरलाइन द वर्ड स्मॉल, बिकॉज जब हम फ्रूट खाते हैं तो हम फ्रूट चाट बनवा के खाते हैं, बड़े बड़े डोंगे खाते हैं, फ्रूट जूसेस लेते हैं, दोज थिंग्स आर आउट. अगर आपने फ्रूट खाना है जो कि हमें खाना चाहिए, तो वो आपके आपने फॉर एग्जांपल अनार है तो वो आधा अनार खा लिया, आपने अमरूद आए हुए तो एक अमरूद खा लिया या दो अमरूद खा लिया या एक सेब खा लिया, थोड़ा सा अनार खा लिया, एक दो पीस आपने इंजॉय करने हैं, आपने आपको ओवरलोड नहीं करना इसके अंदर. ठीक है, उसके बाद नंबर फोर, इम्प्रूव योर वाइटामिन डी लेवल्स एंड फॉर दैट यू मस्ट टेक सप्लीमेंटेशन. आई थिंक कोविड ने हमें एक तो बात समझा दी, इम्यूनिटी और वाइटामिन डी, वाइटामिन सी कुछ बेसिक वाइटामिन्स हैं जिनको पहले डॉक्टर्स कहते थे जी ये लेने की जरूरत नहीं है, जी वाइटामिन्स आपको डाइट में मिल जाती हैं. और जब लोगों ने अपने कोविड में अपना टेस्ट कराया तो सारों के किसी का 10 आ रहा है, किसी का 15 आ रहा है, बहुत छलांग लगा ले तो 20 आ रहा है. ठीक है, तो अगर डाइट से मिल रहा होता तो विटामिन डी लो ना होती. और अब कहा जा रहा है कि जी विटामिन डी के इंजेक्शन वो एम्प्यूल्स लें, ये खाएं वो खाएं, तो ये पहले कर लेना चाहिए था. विटामिन डी इज टू बी टेकन एज ए सप्लीमेंट, सो दैट द सिंपल डोज इज 1000 इंटरनेशनल यूनिट्स एवरी सिंगल डे. ठीक है, नंबर फाइव, इम्प्रूव हार्मोन इम्बैलेंस बाय नॉट अवॉइडिंग फूड. ये जो डाइटिंग का बुखार चढ़ा हुआ है और ये ज़्यादातर ख़वातीन के अंदर ही होता है, और ये जो यू नो दीज मंथ्स, दीज विंटर मंथ्स आर द मंथ्स वेयर एवरीबडी इज सो डाइट कॉन्शियस कि दे स्टार्ट कटिंग बैक ऑन कैलोरीज, दे स्टार्ट अवॉइडिंग फूड, दे स्टार्ट गेटिंग स्केयर्ड ऑफ फूड. और ये जो कम खाने की बीमारी है ना, या तो हमें बहुत ज़्यादा खाने की बीमारी है जो हमें वीकेंड पे या 10 या 12 दिन के बाद निकलती है, और बाकी दिन हम बिल्कुल थोड़ा थोड़ा खा रहे होते हैं एज ए फूड वॉज द एनिमी. तो ये जो कम खाने की बीमारी है, इससे डिफिशेंसीज होती हैं, और उन न्यूट्रिशनल डिफिशेंसीज से हार्मोन इम्बैलेंस होता है. देयर इज अ थिंग वी यूज, देयर इज अ कॉन्सेप्ट वी यूज कॉल्ड फॉर एग्जांपल न्यूट्रिशन इंड्यूस्ड स्ट्रेस और न्यूट्रिशनल स्ट्रेस, विच सिंपली मीन्स कि योर बॉडी इज नॉट गेटिंग इनफ ऑफ द न्यूट्रिएंट्स इट नीड्स टू परफॉर्म द फंक्शंस इट नीड्स टू परफॉर्म. फॉर एग्जांपल बहुत ऐसी ऐसी विटामिंस हैं जो आपके थायराइड को चाहिए फॉर इट टू फंक्शन प्रॉपरली, बहुत सी आपकी विटामिंस हैं जो आपके एस्ट्रोजन को बैलेंस रखने के लिए, प्रोजेस्टेरोन और एस्ट्रोजन के बैलेंस को मेंटेन करने के लिए वो विटामिंस चाहिए. तो जब आप खाने से घबराते हैं और डरते हैं और कम कम खाते हैं, तो उसका आपकी सेहत के ऊपर असर पड़ता है. और मुझे कभी कभी ताज्जुब होता है, यू नो आई समटाइम्स थिंक दैट कम खाने से आपको पता लग रहा है कि आपके स्किन डिस्कलरेशन हो रही है, आपको पता लग रहा है कि स्किन लटक रहा है, आपको पता लग रहा है कि कम खाने से बाल गिर रहे हैं. ये सारे साइंस क्या बता रहे हैं आपको कि आपकी सेहत खराब हो रही है, डिटेरियरेट हो रही है, देन व्हाई डोंट यू डू समथिंग अबाउट इट. सो आई एम हेयर टू टेल यू दैट यू डोंट नीड टू फील फियर फ्रॉम फूड. खाने को कम करने से मेटाबॉलिज्म स्लो होता है, वेट जो थोड़ा सा लूज कर रहे हैं ना आप जो कम खाने से, वो आपका मसल लॉस हो रहा है, उसके अंदर फैट लॉस इतना नहीं हो रहा. सो आई डोंट नो हु इज गाइडिंग यू, बट वन थिंग आई नो फॉर श्योर, कम खाने से नुकसान होता है. और ज़्यादा खाने का मकसद ये नहीं कि अदनान ने कहा कि जी ज़्यादा खाओ तो आज आप 4 प्लेटें चावलों की खा लें या 10 रोटियां खा लें, यू नो नॉट लाइक दैट, डोंट गो ऑन एक्सट्रीम्स. ओके, पॉइंट नंबर 6, और ये है वॉक आउटडोर्स. बाहर
निकलना बहुत जरूरी है. यू सी अनफॉर्चुनेटली वी आर लिविंग इन अ डे एंड एज वेयर वी आर गोइंग फ्रॉम वन बॉक्स टू द अदर. घर से निकले, एक कमरे से निकले, अपने बेडरूम से निकले, टीवी लाउंज में लगे, टीवी लाउंज से निकले, गाड़ी में बैठ गए, गाड़ी में बैठे दफ्तर में चले गए, दफ्तर से निकले दोबारा गाड़ी में बैठे. यू गेट द पिक्चर कि अंदर बैठ बैठ के और अंदर घरों के अंदर बैठ बैठ के हमें ये नहीं पता कि व्हाट इट मींस टू बी आउट इन द ओपन. और रिसर्च बड़ी क्लियरली ये बताती है, दीपक चोपड़ा अगर आपने नाम सुना हो तो ही इज रियली बिग ऑन स्ट्रेस मैनेजमेंट एंड होलिस्टिक लिविंग. तो ही सेज दैट यू नो बाहर निकलने से, व्हेन यू गो आउटडोर्स then you bring down your stress levels because you are connecting with nature, and that's who we are as humans. We were not designed to sit in front of gadgets, to sit in front of screens for so long hours. To hum jo bahar jab nikalte hain to usse hum nature ke sath connect kare, gadgets ko thodi der ke liye band kar dein, wifi ko thodi der ke liye band kar dein, and go for a walk. Aur ye wo wali walk nahi hai jo aajkal log shaadi ki taiyariyon mein 8-10,000 steps kar rahe hain. I'm talking about recreational leisure walk. Walk for a bit, sit down, deep breathe. I my patients, my clients do this a lot and it makes a lot of sense to them. Give it a try. Trust me, it'll work. Acha ji, uske baad, the last but not the least point is reduce inflammation. Aur uski inflammation kya hai? Maine pehle bhi iske baare mein baat ki. Stress. Ke jo body ke upar stress hai, wo apne aap ko show karta hai aur iske andar जब आप अपनी रिपोर्ट चेक करवाते हैं तो एक मार्कर है जिसको हम कहते हैं सी रिएक्टिव प्रोटीन. और ये सी रिएक्टिव प्रोटीन बताता है कि बॉडी के अंदर इन्फ्लेमेशन कितनी ज़्यादा है. और जितनी ही इन्फ्लेमेशन ज़्यादा होगी उतने ही एस्ट्रोजन डोमिनेंस के और बीमारी के चांसेस ज़्यादा होंगे. सो व्हाट डू यू नीड टू डू? अगेन वॉक का तो मैंने बात कर दी आपको कि हमारी जो टिपिकल लिविंग के अंदर रेस्ट और रिकवरी की कोई वक्त और वैल्यू नहीं है. हम सुबह उठते हैं एंड वी आर इन अ स्टेट ऑफ रश एंड वी आर गिविंग गिविंग गिविंग. और उसके बाद रात को आते हैं एंड वी आर इन अ स्टेट ऑफ गिविंग गिविंग गिविंग. और उसके बाद हम टूटी फूटी सी नींद सो जाते हैं, 4 घंटे की 5 घंटे है, एंड द डे स्टार्ट्स अगेन. दिस इज नो वे टू लिव. यू आर बर्निंग योर बॉडी डाउन, यू आर अब्यूजिंग योर बॉडी एंड यू आर पुशिंग इट टू द लिमिट्स. व्हाट यू नीड इज टू टेक अ स्टेप बैक. थोड़ा सा रिलैक्स करने की कोशिश करें, थोड़ा सा अपने आप को स्लो डाउन करने की कोशिश करें जिसमें आपको रिकवरी और रेस्ट के का, का की अपॉर्चुनिटी मिले. कि आई डोंट नो व्हाट योर रूटीन इज, आई डू दिस फॉर माय क्लाइंट्स अ लॉट, बट जब मैं उनके साथ बैठता हूँ आई टेक देयर एंटायर रूटीन एंड आई ट्राई टू सजेस्ट देम हाउ दे कैन टेक इट ईजी विद देयर लाइफ. बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे जिंदगी है तो सब कुछ है, सेहत है तो सब कुछ है. एज क्लीशे एज इट मे साउंड, nevertheless it is the truth. And the simple truth is today you're abusing your body, today you're taking it for granted, today you're not giving it the rest that it requires and demands and needs. So uska end kya hoega ki aap eventually your body is going to burn down and you will end up with some kind of disease, something or the other. If it may not be estrogen dominance, it could be something else. So, and I say this from personal experience, I talk to a lot of clients and patients. And the one thing that comes up again and again is कि इतना routine taxing है कि आपको even weekends के ऊपर भी time नहीं मिलता. तो उसका तरीका क्या है कि structure your weekends in such a way, structure your day in such a way. I don't know, whatever you need to do, you need to make sleep and recovery a priority. So guys, these are my 2 cents that are related to breast cancer and estrogen dominance. आपके कमेंट्स में पढ़ रहा हूँ जो कि आई थिंक यू बीन लिसनिंग अ लॉट मोर विच इज़ ग्रेट. आई वांट यू टू टेक एक्शन एंड आई वांट यू टू टेक एक्शन राइट नाउ. जिस तरह के मैंने पहले पॉइंट में कहा कि दीज आर सीरियस मैटर्स, दे रिक्वायर स्मॉल स्टेप्स, दे रिक्वायर अ लिटिल बिट ऑफ एफर्ट फ्रॉम योर साइड. और अगर आप थोड़ा सा एफर्ट करेंगे ना आपको रिजल्ट बहुत ज़्यादा मिलेगा एंड दैट इज़ अ गारंटी. बिकॉज वी हैव सीन inflammation markers going down, we have seen insulin blood sugar going down, ke lifestyle factors ko thoda sa change kiya hai. To main aapse ye puchta hu ki hum zindagi mein itna effort karte hain, itni bhag daud karte hain, itna sab kuch karte hain, logon ke liye karte hain, apne liye karte hain, lekin hame realization tab hoti hai jab koi hamare girdir bimar hota hai ya kisi ki problem hoti hai. To mera maqsad aapko is session mein darana nahi hai, but I do want you to understand jo stats maine shuru mein aapke sath share kiya hai,
90,000 breast cancer incidents in Pakistan, Pakistan being one of the leading countries of breast cancer. These are depressing stats. And the way we can fight this is through education, and the way we can fight this is through implementation. Sochna nahi hai, karna hai. So I hope ki aapko meri baat samajh aayi hai, and I hope that you'll put it into practice. So please, aapke jo questions hai, keep them coming, and I'll try to answer as much as possible. In fact, main abhi dekh raha hu ki kuch aapke concerns bhi aaye hain. So let's jump to that, and then we'll conclude the session. Anisa pooch rahi hai, please tell something about fruit and veg juice like ABC juice, etc. Anisa, thank you for your question. I don't know what ABC juice is, but what I can gather from your question is fruit juice or veg juice ke andar zameen aasman ka farak hai. Fruit juice is a fructose bomb, whereas vegetable juice is a whole lot of fiber. So aap agar वेजिटेबल्स को ब्लेंड करके और उनके अंदर थोड़ा सा पानी और थोड़ा सा फ्रूट जूस डाल के उसको ब्लेंड करके मिक्स करके पी रहे हैं, दैट इज़ ग्रेट. बट इफ़ यू हैविंग फ्रूट जूसेज देन यू नीड टू कट दम आउट कम्प्लीटली. और आई एम होपिंग फॉर योर सेक कि ये फ्रूट जूस डब्बे वाला नहीं है, बिकॉज वो डब्बे वाला जूस नहीं है, सिर्फ चीनी है. ओके, सो आई होप दैट आंसर्स योर क्वेश्चन. उसके बाद नेहा पूछ रही है, वट इज बेस्ट फॉर बेली ओबिसिटी PCOS. Neha, this topic is not talking about PCOS. I'm hoping to dedicate a complete session on PCOS. Hamari PCOS ki diet plans or course bhi nikal raha hai, so stay tuned. But the main thing to understand is when you take a natural approach, which is functional medicine, then you start to manage your hormones and you try to balance them through lifestyle factors. Aur ye jo glucophage aur ye jo sare mamlaat hain, इनसे आपकी जान कदरे बच जाती है. एंड यू स्टार्ट टेकिंग अ नॉन मेडिसिनल अप्रोच, यू स्टार्ट चेंजिंग योर लाइफ. सो इतना मैं आपको जरूर बता सकता हूँ कि बेली के लिए, बेली का बढ़ना जो मैंने बात शुरू में की, आई डोंट नो इफ यू मिस दैट पॉइंट और नॉट, बेली फैट, हिप्स एंड थाइस आर ऑल रिलेटेड टू एस्ट्रोजन डोमिनेंस. सो जो मैंने टिप्स यहाँ पे बताए हैं, आई एम प्रीटी श्योर दे विल वर्क फॉर यू. Okay, so that wraps it up for your questions, guys. I thank you for your time, and I sincerely hope that you will pass on this message, this information to others who need it. Guys, thank you very much. We'll be in touch. Allah Hafiz.